चाह रहे हैं कि आपकी फिर मोदी जी आए? ये कौन है? आप देश के प्रधानमंत्री नहीं पहचानते? ये है कौन? नरेंद्र मोदी जी देश को खोद रहे हैं। आप लोगों ने विलोम नहीं पढ़ा है, विलोम मैंने पढ़ा है। नरेंद्र मोदी उर्फ खोदी जाएंगे। एक ऐसा क्राइटेरिया बनाया जाए, चाहे पीएम हो, चाहे आपके सीएम हो, चाहे आपके एमपी हो, चाहे एमएलए हो, कम से कम पोस्ट ग्रेजुएटेड होने चाहिए। अब वहाँ जाएंगे कम से कम अच्छे अच्छे मुद्दा रखेंगे। वहाँ ऐसा नहीं कि समोसा वाला सिस्टम रखा जाए एंड लॉट ऑफ गवर्नमेंट प्रोवाइड फॉर द एजुकेशन फील्ड। भैया हम चाहेंगे आप भारत में थोड़ा हिंदी में बात करें। हमारी जनता हिंदी में सुनना ज़्यादा पसंद करती है। yes. और एक चीज़ मैं आपको बता दें, मुसलमानों पर ठोकरा फोड़ा जाता है कि तुम्हारी भाजपा दुश्मन है। हाँ, राहुल गांधी और अखिलेश यादव हमारी ही टोपी पहनते हैं, हमारे साथ बैठ के फोटो खिंचाएं और हमारे ही गर्दन काटते हैं और कहें तुम्हारी भाजपा दुश्मन है। वो तो कह रहे हैं कि वो बहुत सारी भर्तियां निकाल रहे हैं, बहुत सारा जॉब है इस देश में, लेकिन हमारे युवा जो है वो उस चीज़ पे ध्यान नहीं दे। ये नहीं 300-400 या 3000 4000 वैकेंसी निकाल रहे हैं, तो इसका मतलब 50 लाख फॉर्म भर रहे हैं। तो क्या बाकी लोग बिना विदाउट पोस्ट ग्रेजुएट हैं, बिना ही पढ़े फॉर्म डाल रहे हैं? आप क्या कहना चाहते हैं? आप बहुत देर से खड़े हैं, माफ़ी चाहिए। आपका खराब। मेरा मुद्दा ये है कि कल संसद में नरेंद्र मोदी जी ने बोला है तो जो ईरान और इजराइल का युद्ध चल रहा है, तो जैसे कोरोना के टाइम पे हम लोग एकजुट होके, संकट की घड़ी तो है, वो ये चीज़ मान रहे हैं, लेकिन अगर आगे जाके कोई और संकट की घड़ी आती है तो जैसे कोरोना के टाइम पे हम लोग पूरी जनता एकजुट होके उस महामारी से बाहर निकली थी, वैसे ही इसी संकट से फिर बाहर निकलेगी। ये तो साहब बहुत अच्छी भी सोच है, इससे बड़ी सोच क्या हो सकती है। और दूसरी चीज़ रही है, जैसे आपने राहुल जी की बात कही या मोदी जी की बात कही, तो राहुल जी एक विदेश से निकल के आए, विरासत पाई है और विदेश से पढ़ के आए हैं, तो विदेश से विरासत में गद्दी मिल जाना वो अलग की बात होता है। बाकी आदमी बुद्धि बेहीन होता है। चाहे यही मानिए अखिलेश जी का देख लीजिए, चाहे राहुल गांधी जी का देख लीजिए। अखिलेश जी भी तो कह रहे हैं कि भैया कंडा ले आओ, साइकिल से चलो। वो उनका भी तो ये कहना है कि अब ऐसी स्थिति आने वाली है। आप हमको एक चीज़ ये बता दीजिए, जब कोई वहाँ से बंद हुआ ईरान से गैस सिलेंडर, तो इस वजह से जब भवा तो सबसे ज़्यादा तो सपा वालों को स्टॉक निकला। और मुख्यमंत्री जी बार बार कह रहे हैं कि जिसके यहाँ स्टॉक लगा होगा, जिसके यहाँ ब्लैक मनी हो रही होगी, जिसके यहाँ छिपाए रखे होंगे, सब पे कार्रवाई हो रही और छापेमारी हो रही है। हम कहते चाहे कोरोना रहा हो, चाहे अदर कोई, जब देश पर संकट आता है तो हिंदू मुसलमान सिख ईसाई को मिलके एक साइड में जो है चलना पड़ता है जहाँ पर देश की बात होती है। जैसे यही पहलगांव का मामला था, असरुद्दीन ओवैसी साहब ने कहा था कि हमारा हिंदुस्तान वतन है, हम अपनी मिट्टी के लिए मर जाएंगे, मिट्टी का सर नहीं झुकने देंगे। प्रधानमंत्री जी के साथ खड़े रहे ओवैसी साहब। सोफिया कुरैशी गई जो है पाकिस्तान में जाके आक्रमण कराई, और यही राहुल गांधी और अखिलेश यादव जी तो लाशों का आंकड़ा पूछ रहे थे। तो जब विपक्ष में का केवल खाली इसी पे राजनीति करनी है, जहाँ पर देश की ऑपरेशन सिंदूर से तो जनता को बहुत सारा वो था कि हम घुस के मारेंगे, ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे, लेकिन फिर उसको एकदम से जो थाम लग गया। उसके बाद ट्रम्प का ये कहना कि मेरी वजह से ये मैंने ये युद्ध रोका। तो आप कह रहे हैं कि विपक्ष की वजह से, अगर विपक्ष अगर सत्ता में होता तो क्या वो ये कार्य नहीं करता? घर का विधिया ही लंका डाहत। जब हिंदुस्तान के ही लोग पूछेंगे राहुल जी के और अखिलेश जी के जैसे लोग कि लाशों का आंकड़ा बताया कि कहीं जंगल में तो नहीं, मोदी जी जो है डाला है बम, तो इसी से आप पता कर लीजिए। प्रधानमंत्री हमारा तो निरंतरण जो है लड़ाई लड़ रहा है, और इस जगह पर अगर योगी जी प्रधानमंत्री होती तो पाकिस्तान दुनिया के नक्शे से मिट गया होता। बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ योगी। हाँ, तो यही तो लोगों का कहना है कि अब की आप क्या चाहते हैं? आप चाहते हैं कि इस बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने कि योगी जी? बहुत लोग कह रहे हैं कि हम अब की योगी को देखना चाहते हैं। देखिए एक चीज़ हम आपको बता दें, देश की आज़ादी में क्षत्रियों का बलिदान गिरा है। यही बीपी मंडल कमीशन रिपोर्ट स्वर्गीय बीपी सिंह साहब ने लागू किया, जो सारे गरीबों को हक दिया। मुफ्ती सईद साहब को बीपी सिंह साहब ने भारत सरकार में गृह मंत्री बनाया देश की आज़ादी के बाद। दूसरी चीज़ रही है, जो आदमी इंसानियत की और मानवता की और सौहार्द की बात कर रहा हो तो उसको कहा जा सकता है। तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी ने जो कहा, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, हर हर मोदी, घर घर मोदी। अब की अब वहाँ खाली राजीव गांधी रहे, फिर सोनिया जी आई, फिर राहुल गांधी आए, फिर प्रियंका गांधी आई,
और यहाँ केवल मुलायम सिंह जी, फिर अखिलेश यादव जी, फिर अर्जुन यादव जी, फिर 5 अखिलेश जी के घर एक सांसद बने, छठा कौन यादव बना। बड़ी जिम्मेदारी के साथ हम आपसे एक बात ज़रूर कहना चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी अपनी नीति, अपने विश्वास पर चल रही है। फिर जो है 27 में सरकार बनाएगी। और एक चीज़ हम आपको बता दें, मुसलमानों पर ठोकरा फोड़ा जाता है कि तुम्हारी भाजपा दुश्मन है। हाँ, राहुल गांधी और अखिलेश यादव हमारी ही टोपी पहनते हैं, हमारे साथ ही बैठ के फोटो खिंचाएं और हमारे ही गर्दन काटें और कहें तुम्हारी भाजपा दुश्मन है। तो उन जिम्मेदार पद पर सपा कांग्रेस में मुसलमान बैठा। और एक चीज़ हम आपको बता दें, 20% मुसलमान न दरी बिछाएगा, न 7% यादव राज करेगा, 2-4% वाले मुख्यमंत्री बन रहे। और ये अखिलेश यादव की बदौलत से मुसलमानों पर तुष्टिकरण का आरोप लग रहा है, जो कि हम 20% है। तो इससे आप स्पष्ट कर लीजिए कि 27 में 27 समाजवादी नहीं पाएगी। ये तो खाली आरक्षण संविधान के नाम पर यही वे 2024 में लाल कांपी लेकर राहुल गांधी और अखिलेश यादव जी घूमे थे कि आरक्षण खत्म, संविधान खत्म। 43 सीटें जो है पाई, कई बार जनता के लिए रोड पर उतरे। तो इससे भारतीय जनता पार्टी मुसलमानों की ठेकेदारी नहीं की। अगर अटल बिहारी वाजपेयी जी ने विदेश की रास्ता न खुलाई होती तो इससे ज़्यादा मुसलमान की कई गुजरी हालत होती। जेपी अब्दुल कलाम साहब को राष्ट्रपति अटल जी ने बनाया। और मोदी योगी जी भी कह रहे हैं कि एक हाथ में कलम लो, एक हाथ में कापी लो, दुनिया की तालीम जो है लेके चलो। अब रह गया समाजवादी वालों, कांग्रेसी वालों, एक ही काम है। हमका एक चीज़ बता दीजिए, 2-4% वाले हर पद पर बैठ रहे। एक मिनट, क्या मुसलमान को अखिलेश यादव नेता विरोधी दल नहीं बना सकते हैं? एकलौता सांसद उत्तर प्रदेश में इमरान मसूद है, उसको कांग्रेस वाले प्रदेश अध्यक्ष नहीं बना सकते। तो इन लोगों को देना कुछ नहीं, बाकी इनका कहना है कि इन लोगों को देना कुछ नहीं है, बाकी भाजपा के खिलाफ बोलना है। आप क्या कहना चाहेंगे? First off, I telling myself name is Ajit Kumar Sharma, and my thought is different. I thought only the India country is a development, not any discrimination for the any culture, any religion. I told that one side when education is promoted and lot of facility provided and lot of government provide for the education field. भैया हम चाहेंगे आप भारत में थोड़ा हिंदी में बात करें। हम चाहते हमारी जनता हिंदी में सुनना ज़्यादा पसंद करेगी। यस, हम चाहते हैं कि हमारा एजुकेशन सिस्टम अच्छा हो, ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को रोज़गार मिले। आज के समय में आप देख सकते हैं एक नॉर्मलाइज अगर देखा जाए तो अच्छे पोस्ट की संख्या जो है बहुत कम है। जैसे IAS PCS, आप टीचिंग से रिलेटेड आप देख सकते हैं इन लोगों का पोस्ट कितना आ रहा है, 15,000, 20,000, 3,000। अब फॉर्म कितने भरे जा रहे हैं? करीब 20 लाख 50 लाख फॉर्म भरे जा रहे हैं। तो ये जितने भी आप यानी कि फॉर्म वही फिल कर रहे हैं जो वेल एजुकेटेड है। अगर 20 लाख लोग फॉर्म भर रहे हैं, इसका मतलब 20 लाख वेल एजुकेटेड है। तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा आप कम से कम 2 लाख 3 लाख निकालिए, प्रोवाइड करिए। क्योंकि जब आपका अच्छा सिस्टम होगा, जब पढ़े लिखे लोग आपका अपर लेवल में जाएंगे, सेंटर गवर्नमेंट में जाएंगे, एक ऐसा क्राइटेरिया बनाया जाए, चाहे PM हो, चाहे आपके CM हो, चाहे आपके MP हो, चाहे MLA हो, कम से कम पोस्ट ग्रेजुएटेड होने चाहिए। अब वहाँ जाएंगे कम से कम अच्छे अच्छे मुद्दा रखेंगे। वहाँ ऐसा नहीं कि समोसा वाला सिस्टम रखा जाए ना, पार्लियामेंट में बैठ करके। व्हाट इज़ दिस इज़ नॉनसेंस टाइप क्वेश्चन। मतलब इस तरह का आप क्वेश्चन उठा रहे हैं। आप पढ़े लिखे वेल एजुकेटेड, इस समय आप देख सकते हैं राघव चड्ढा जी का, आप चाहते एक वेल एजुकेटेड, और यही बेनिफिट होता है कि हम गरीबों का ले जाकर मुद्दा वहाँ डिस्ट्रीब्यूट करें और लोगों को समझाएं हम किस लिए वहाँ किस पर्पज़ से आए हैं। तो चाहते हैं 2027 में वही आए जो वेल एजुकेटेड हो। लेकिन हमारा जो आम जनता है, पढ़ा लिखा है, पोस्ट ग्रेजुएट है और कई डिग्रियाँ लिए हैं, तो ऐसे लोगों को अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए जिससे देश का डेवलपमेंट हो। हम किसी पार्टी का विरोध नहीं करते हैं। तो हम चाहते हैं कि एक आम नागरिक उठे और जैसे अभी नॉर्मलाइज किया जाए, आम आदमी पार्टी की बात कर रहे हैं, उनका एक थॉट देखा जाए मतलब आप 2014 के बाद आप देख सकते हैं कि आप जौनपुर ज़िला में कोई भी नया विद्यालय, आप डिग्री कॉलेज या पोस्ट ग्रेजुएट गवर्नमेंट कॉलेज जो है एक नए सिरे से ओपन किया जाए। अब जो पुराना विद्यालय उसको मेंटेनेंस किया जाए, स्मार्ट क्लास बनाया जाए। धरातल पर आप उतर के देखेंगे तो बीजेपी का कहना वो तो है, जो उन्होंने कहना है वो तो एजुकेशन सेक्टर में तो उसने बहुत डेवलप किया है। अब यही है, मान के चलिए कि 2000 हमारा MSc है
और डबल ग्रेजुएशन है, बीएससी है, बीए है और बीएड है। अभी तक हम लोग 2000 मान चलिए 14 से लेकर के हम लोग टारगेट रखे थे कि बीजेपी गवर्नमेंट आएगी, गवर्नमेंट जॉब हम लोगों को मिल जाएगी। आज हम लोग ये स्थिति है कि हम लोग एक पढ़ा लिखा आज का जो है एक पोस्ट गार्ड क्या बोलते हैं उसको, अभी ये क्या है ना, होम गार्ड का फॉर्म हम लोग भर रहे हैं। कहाँ आपका देश जा रहा है, भारत देश, कि पढ़ा लिखा आदमी जो है, तो वो तो कह रहे हैं कि वो बहुत सारी भर्तियां निकाल रहे हैं, बहुत सारा जॉब है इस देश में, लेकिन हमारे युवा जो है वो चीज़ पे ध्यान नहीं दे। ये नहीं 300-400 या 3000 4000 वैकेंसी निकाल रहे हैं, तो इसका मतलब 50 लाख फॉर्म भर रहे हैं। तो क्या बाकी लोग बिना विदाउट पोस्ट ग्रेजुएट हैं, बिना ही पढ़े फॉर्म डाल रहे हैं? हाँ, आप पहले आप युवाओं का रोजगार देखिए, उनकी दुख दर्द समझिए। आप कम से कम 10 से 3 2014 से पहले मिल रही थी, 2014 से पहले नौकरियां मिल रही थी। 2014 से पहले जो है हम किसी भी गवर्नमेंट का पक्ष नहीं ले रहे हैं, हो सकता है उस समय भी बेरोजगारी रहा हो, लेकिन आज के समय में जिस हिसाब से एजुकेशन, आप जैसे क्लास 10th आप देख सकते हैं, 12th देख रहे हैं, एक धड़ल्ले से बच्चे पास होते जा रहे हैं, 100 का 100% रिजल्ट दिया जा रहा है। बाकी ग्रेजुएशन कर रहे हैं, आगे चल के बेरोजगार हो जाएंगे, अनएम्प्लॉयमेंट हो जाएंगे। तो आप जब वहाँ तक, या तो आप स्ट्रिक्टली प्रोवाइड करिए एजुकेशन। तो इस तरह से हम चाहते हैं कि एक हम लोगों को एक अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए जिससे हम लोग जाएँ पार्लियामेंट डिबेट करें, एक नागरिक के रूप में जो है। क्या बोलना चाहते हैं? भैया मैं नहीं बोलना चाहता, भाई साहब बोल रहे थे तो हमने कहा बोल ले तब बोलूँ। नहीं, आप बोलिए, क्या बोलना चाहते हैं आप? सवाल पूछिए हम। हाँ, तो आप आए ना, सवाल मेरा ये है, मेरा मुद्दा तो यही था कि ईरान और इजराइल वाला जो युद्ध चल रहा है, तो उसमें कल संसद में मोदी जी ने बोला है कि जैसे कोरोना के टाइम पे हमारा ये पूरा जनता मिलके उस महामारी से बाहर निकला था, वैसे ही इस समय भी बाहर निकल जाएगा। ऐसा है, उस समय नरेंद्र मोदी का किरौना था, कोरोना नहीं था, वो उनका एक किरौना था। जिस ढंग से नरेंद्र मोदी जी देश को खोद रहे हैं, आप लोगों ने विलोम नहीं पढ़ा है, विलोम मैंने पढ़ा है। नरेंद्र मोदी उर्फ खोदी ये देश खोद रहे हैं, देश की परंपरा को ये ना एकदम कहीं न कहीं से देश की परंपरा को ये तोड़ने के लिए लगे हुए हैं। जब देश और विदेश या और देश सही था तो आपको इजराइल जाने की क्या ज़रूरत थी? इसका उत्तर किसी के पास है? नहीं है। और आज भी ईरान कह रहा है कि हमसे जो टकराएगा हम उसको जवाब देंगे, अच्छे ढंग से देंगे। 4000 किलोमीटर बड़े आराम से, हमने तो शायद सुना है, मैं बोलूँगा नहीं, सुना है। क्या सुना है कि एक बम कानपुर में भी गिरा। अब किसका गिरा, किसका? कानपुर का कोई बम? मैं बता रहा हूँ आपको कैसे नहीं गिरा, जरा पेपर उठा के देखिए। उस परिस्थिति में आप जाएंगी तो ये बहुत कुछ देश को नाश करने के लिए नरेंद्र मोदी जी भारत की परंपरा को तोड़ने के लिए लगे हुए हैं। तो मैं तो सीधे कहूँगा कि हमारे देश को, प्रधानमंत्री को सद्बुद्धि आए कि कम से कम दो पागल, एक पागल अमेरिका में है, वो मनमाना चल रहा है, उस पागल की तो कोई भाषा नहीं रह गई। कौन है? और रहा बेचारा ईरान सीधे चाह रहा है कि हमारे साथ शांति से रहोगे तो मैं रहूँगा, और अशांति पैदा करोगे तो मैं किसी को छोड़ूंगा नहीं। तो आप चाह रहे हैं कि आपकी फिर मोदी जी आए? ये कौन है? आप देश के प्रधानमंत्री नहीं पहचानते? ये है कौन? मैं तो कह रहा हूँ, जो देश खोद रहा है, देश की परंपरा को गायब कर रहा है, देश की नीतियों का नाश कर रहा है, ऐसे व्यक्तियों को आने की और नया आने की कौन ज़रूरत? वो तो मशीन है उसकी। माननीय ज्ञानेश कुमार जी मजबूत रहें। आज जो है ये चुनाव आयोग के हैं सब कुछ, कल राज्यसभा में पहुंच जाएंगे। उसके बाद ये लोकसभा राज्यसभा में, जो लोकसभा और राज्यसभा के लिए अब हम क्या कहें, हिंदुस्तान में सबसे बड़ा जज, और फिर जाकर के नतमस्तक हो जा रहा है और राज्यसभा का मेंबर हो रहा है। अरे साला, सर में आनी चाहिए कि देश को कहाँ ले जाएंगे, किस परिस्थिति में ले जाएंगे। कि तो
क्या चाह रहे हैं, अब की कौन है? आप नरेंद्र मोदी के बहुत खिलाफ दिख रहे हैं, तो अब आप क्या चाह रहे हैं कि अब की सत्ता में कौन आए? सुनिए, मैं 17 महीने 10 दिन इंदिरा गांधी की इमरजेंसी झेला हूँ, बड़े आराम से जानता हूँ, लेकिन हमें लगता है कि वाकई में हर तरह से मजबूत आयरन महिला थी तो इंदिरा गांधी थी, इसमें कहीं दो राय नहीं। आज इंदिरा गांधी रही होती तो ये झंडू मंडू कंडू हैं, कोई दिखाई नहीं देते और निश्चित देश की परंपरा कायम करते। देश को ये लोग केवल दो पूंजीपति, पहले तो धीरी भाव अंबानी के दो बेटे थे, एक अनिल अंबानी, एक और, अब अनिल अंबानी के ऊपर छापा पड़ रहा है और एक भाई माला माल हो रहा है। बाहर दे, ये क्या परंपरा है? और एक वो अडानी है, हर जगह अडानी का काम कर रहा है, गाड़ दिया खूंटा, उसी के पीछे सब घूम रहे। और हमारे पत्रकार 80% पत्रकार सब भाग जा के हो गए। भाग जा, जितने जल्दी हो उतनी जल्दी भाग जा को भगाओ, तभी देश का कल्याण होगा, नहीं तो देश का कल्याण नहीं होगा। तो अभी आपने देखा, ये थी हमारे साथ लखनऊ की जनता, जिसमें बहुत ज़्यादा आक्रोश है आपकी सरकार को लेकर। बहुत लोग तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पहचानने तक से इनकार कर रहे हैं। उनका कहना है कौन है नरेंद्र मोदी। ऐसे ही और लोगों के साथ हम आपका रूबरू कराते रहेंगे, तब तक बने रहिए हमारे साथ। मैं निशिता, कैमरामैन उत्कर्ष के साथ, इंडिया जंक्शन। खबरों का जंक्शन।